हेलो फ्रेंड्स, मेरी किचन में आपका स्वागत है। मेरी किचन में हरी मिर्ची और कैरी की चटपटी रेसिपी बन रही है। ये इतनी टेस्टी लगती है कि दो की जगह आप चार रोटी खाना पसंद करोगे। अभी कैरी का सीज़न है तो अमचूर की जगह कैरी डालकर सब्जी बनाएं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मिर्ची और कैरी को अच्छी तरह से पानी से धो लेंगे। मैंने यहाँ पे मोटी मिर्ची ली है, आप कोई सी भी मिर्ची ले सकते हैं। ये वज़न में 300 ग्राम है। इनको मैंने छोटे छोटे गोल आकार में काटा है, आप इसे लंबाई में भी काट सकते हैं। अब मिर्ची को हम एक बाउल में डाल देंगे और हाथों की मदद से इसे थोड़ा मसल लेंगे, जिससे कि इसके एक्स्ट्रा बीज होंगे वो निकल जाएंगे। अब हम कैरी को छील लेंगे और मोटे वाले ग्रेट से कद्दूकस कर लेंगे। हमारे पास कैरी और मिर्ची दोनों तैयार हो गए हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में 2 चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। ये सब्ज़ी सरसों के तेल में बहुत ही अच्छी लगती है। तेल को अच्छी तरह से गरम कर लेंगे। गरम करने के बाद इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, ज़्यादा भी ठंडा नहीं करना है। 1/2 चम्मच जीरा डालेंगे, 1/2 चम्मच कलौंजी, साबुत सूखा धनिया जिसको कि मैंने हल्का सा कूट लिया है वो डालेंगे, 1 चम्मच पीली राई ली है, अगर आपके पास साबुत राई हो तो उसे बारीक करके डाल दीजिए, 1/2 चम्मच सौंफ ली है, 1/2 चम्मच दाना मेथी डाल देंगे। इन सभी मसालों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी तेल हल्का सा गर्म है, इसी गर्म तेल के अंदर हम इनको चला लेंगे। कुटी हुई मिर्ची डालेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। 1/2 चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगाकर 2-3 मिनट तक पका लेंगे। मिर्ची जल्दी ही गल जाती है, ये देखिए मिर्ची गल गई है। अब इसमें चुटकी भर हींग डालेंगे। कद्दूकस करी हुई कैरी डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप कैरी कम भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे 1 कैरी डाल रही हूँ। 1 चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि इसका कलर अच्छा आएगा। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कैरी डालकर भी इसे 2-3 मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए कैरी मिर्ची की सब्जी बनके तैयार हो गई है। ये दिखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी ही अच्छी लगती है। अगर आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी पसंद आई हो तो कृपया मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।